नमस्कार जय जगन्नाथ। देखो केते मात्रा रे एठी बग पक्षी गेंडालिया ता सहित शालिनी एमती बहुत प्रकार पक्षी जाजपुर जिलार ये हूँ धानमंडल अंचल स्टेशन बजार निकटस्थ जिते ये बड़ बड़ गछ अच्छी सबू गचरे देखु बग गेंडालिया ता सहित विभिन्न प्रकार बृहत पक्षी जो मैंने बड़ बड़ पक्षी से मैंने गचरे बसवास कर मैंने साधारणतः ये शीत ऋतु छाड़ी सब ऋतु ये रुहत शीत ऋतु भी ये कि रुहत आ कि चिलिका भाई किसी हृद आड़े उड़ी जाती। देखो ये वर्ष तमाम ये बसा कर साधारण लोक कहीं भी यार क्षति करूना कि कहीं के मारिक खाइबार नजीर ना। आपड़ जब ये दृश्य देखा चाहते निश्चिंत भाव में धानमंडल बजार को आसतु। समस्त पक्षी प्रेमी ये आसी ये जो प्राकृतिक दृश्य को देखिपारे। अति सुंदर जगह बजार उपरे देखु प्राकृतिक परिवेश भेरा गचरे किपरि बड़ बड़ सारस पक्षी टाइप्र पक्षी सब बसी। जदि आप ये दृश्य देखा चाहते तो ताहले निश्चिंत भाव में आपन को प्रथमे चंडीखोल आसक पड़ो। चंडीखोल बरचना पाखर यार दूरता मात्र 2 किलोमीटर। भावुँ भिडियो भल लगी। जय जगन्नाथ जय माँ देवी।